ऐसा अलार्म लॉक, साइलेंट लॉक या एंटी थेफ्ट अलार्म लॉक बोलिए। जी हाँ, ये आपको चोरों से आपके घरों की सुरक्षा करेगा, बाइक की सुरक्षा करेगा। जैसे ही इस ताले को कोई तोड़ने की कोशिश करेगा, हिट करने की कोशिश करेगा, तो इसमें ऑटोमेटिक अलार्म बज उठता है, आवाजें आने लगती है, साइलेंट बजेगा, तो आपके घरों आप उठ जाएंगे और चोर को पकड़ सकेंगे। तो इससे आप कमाई का भी जरिया बना सकते हैं। ये आपको मार्केट में 300-400 रुपये में हमारी कंपनी प्रोवाइड करती है और इसे आप बल्क में बेच भी सकते हैं। करीब करीब महीने का 15 से 20,000 रुपये तक आप अर्न कर सकते हैं। तो ये कैसा लॉक और ये कैसा काम करता है, कैसे आप अपने ग्राहकों को समझाएंगे, इसके लिए मैंने आज एक वीडियो बनाया है। और हो सके तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। इस तरीके से लॉक को निकालेंगे। इसमें 3 प्रकार की कीज दी हुई है। जो चाबी है, ये किसी भी लोगों के द्वारा इसे बनाया नहीं जा सकता है। आप देख सकते हैं कोई भी चाबी बनाने वाला इस तरह के कीज को नहीं बना सकता। इसके साथ एक इनबिल्ट बैटरी एक्स्ट्रा आती है, इसके बारे में मैं आपसे बाद में बात करूंगा। और दूसरा ये लॉक, इसे इस तरह से लॉक को लगाते हैं और बाहर कर देते। अगर इस तरह से लगाओ तो नॉर्मल लॉक है, और जैसे आप इसे पलट देते हैं एक बीप आती है कि लॉक हो चुका है। उसके बाद आप लॉक करेंगे तो 3 बीप की आवाज आएगी, यानी कि ये लॉक एक्टिव हो चुका है। अब जैसे ही लॉक करेंगे ये आवाज करना शुरू कर देता है। दोस्तों करीब करीब 10 सेकेंड तक ये साइलेंट बजती है, उसके बाद शांत हो। फिर अगर कोई नॉक करने की कोशिश करेगा तो ये बजना शुरू कर देता है। इसे रोकने के लिए आप अगर नॉर्मल लॉक इस्तेमाल करना तो इस तरह से आप पलट के लगा देंगे और इसे आप आवाज नहीं आएगी। तो बहुत सारे दर्शकों ने पूछा था हमसे, जितने व्यूअर्स हैं, कि भाई ये बैटरी रिप्लेस कैसे होती है। तो बैटरी रिप्लेस करने का भी आसान तरीका है। जब तक दोस्तों यहाँ से बैंड खुलेगा ना, काम नहीं करता है। आप ठीक इसके नीचे देख सकते हैं होल है, उसे आप स्क्रू ड्राइवर की सहायता से खोल सकते हैं और आसानी से बैटरी को रिप्लेस कर सकते हैं। वो मैं आपको दिखा देता हूँ कितना ईजी है इसे खोलना। आप देख रहे हैं कि ये खुल गया है। जब इस तरह से खुल जाए दोस्तों तो बैटरी यहाँ पे लगी हुई है, आप कैमरे में देख सकते हैं। ये देखिए बैटरी, इसे बस निकाल करके और इसे रिप्लेस कर देना, आपका बैटरी चेंज हो जाएगा। फिर दोबारा आप इसे बंद कर देंगे अपने यथास्थान पे, आप नट भी डाल देंगे इसकी। तो इस प्रकार दोस्तों आपने देखा कि जो लॉक है ये कितना आज के डेट में, डे टू डे लाइफ में काफ़ी विदाउट डिजिटल होते हुए भी आपके काम का है। आप इसका प्रयोग करें। और अगर एक बिजनेस की शुरुआत करना चाहते हैं तो हमारे नीचे दिए गए लिंक पे, या हमने अपना कॉन्टैक्ट नंबर छोड़ के रखा है, उस कॉन्टैक्ट नंबर पे भी जा करके आप बात कर सकते हैं और बात भी ले सकते हैं। थैंक यू। With special 50% discount for limited period on massdeal.com.